हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ लेसन 5 द स्नीज, रिटन बाय रशियन स्टोरी राइटर एंटन चेखव। बहुत फेमस स्टोरी है स्टूडेंट्स, ध्यान से सुनिएगा, इससे क्वेश्चंस भी आते हैं। वन ब्यूटिफुल इवनिंग इवान चेरव्याकोव, अ माइनर ऑफिशियल, was sitting in the opera house watching famous opera। एक खूबसूरत शाम को इवान चेरव्याकोव, जिसकी पोस्ट क्या थी, एक माइनर ऑफिशियल था, अंडरलाइन कर लीजिए, याद रखिएगा, ये आपको क्वेश्चन आंसर में काम आएंगे। क्या कर रहा था, व्हाट वाज ही डूइंग? एक फेमस ऑपरा हाउस में, नाटक घर जैसे अपने यहाँ जहाँ पे प्ले खेले जाते हैं, ऑपरा हाउस में एक फेमस ऑपरा देख रहा था। एज ही सेट देयर ही फेल्ट एक्सट्रीमली रिलैक्स्ड एंड हैप्पी। जैसे वहाँ बैठा था तो उसने अपने आप को बहुत रिलैक्स और हैप्पी, खुश महसूस किया। बट सडनली हिज फेस ग्रू, wrinkled his eyes rolled, and he held his breath. He took off his glasses, bent forward, and achoo! He sneezed. आराम से बैठा था, लेकिन अचानक उसके फेस में रिंकल्स, झुर्रियाँ पड़ने लगीं, उसकी आंखें बड़ी बड़ी हो गईं और उसकी सांस रुकी। उसने अपना चश्मा निकाला, आगे की ओर झुका और उसको छींक आ गई। नाउ स्नीजिंग इज नॉट प्रोहिबिटेड टू एनीवन। अब छींकना कहीं प्रतिबंधित तो नहीं है। पीजेंट स्नीज, द चीफ ऑफ पुलिस स्नीज, एंड इवन पॉलिटिशियन स्नीज, एवरीवन स्नीजेस। किसान छींकते हैं, पुलिस चीफ छींकते हैं, यहाँ तक कि पॉलिटिशियंस भी छींकते हैं, हर किसी को छींक आती है। नेचुरली चेरव्याकोव didn't feel embarrassed at what he had done. नेचुरली चेरव्याकोव को जरा भी शर्मिंदगी नहीं हुई कि उसने क्या किया है। He wiped his nose with his handkerchief and glanced about him politely. उसने अपनी नाक साफ की और एक नज़र डाली चारों तरफ, पोलाइट नज़र डाली, पोलाइटली, टू मेक श्योर, यह इस बात से आश्वस्त होने के लिए that he had not disturbed anyone by his sneezing, कि उसने अपने छींकने से किसी को भी डिस्टर्ब नहीं किया। And then he felt happy, ashamed, he felt deeply ashamed, तो उसको बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस हुई। He saw that an old man who was sitting in front of him was painfully wiping his bald spot and back of his neck with his glove and muttering something। उसने देखा कि एक ओल्ड मैन जो सामने बैठा हुआ था, बहुत ही दर्दनाक तरीके से अपना जो गंजा सर था, सर का जो गंजा स्थान था, उसको साफ कर रहा था और कुछ न कुछ बड़बड़ा रहा था, अपने ग्लव से साफ कर रहा था और कुछ बुदबुदा रहा था। ही वॉज चेरव्याकोव रिकॉग्नाइज्ड जनरल ब्रिजलॉफ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज। उसने चेरव्याकोव ने रिकॉग्नाइज किया कि वे सज्जन जनरल ब्रिजलॉफ डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज के जनरल थे। आई स्नीज्ड ऑन हिम, थॉट चेरव्याकोव। चेरव्याकोव ने सोचा कि अरे, मैंने तो उन पर छींक दिया। ही इज़ नॉट माई चीफ बट स्टिल इट इज़ awkward, आई मस्ट अपोलोगाइज। अपोलोगाइज मीन्स माफ़ी मांगना। तो वो मेरे चीफ नहीं हैं, लेकिन फिर भी ये भद्दा है, मुझे उनसे माफ़ी मांगना चाहिए। चेरव्याकोव क्लियर्ड हिज थ्रोट, गला खखार कर, शिफ्टेड हिमसेल्फ फॉरवर्ड, थोड़ा सा आगे की ओर झुका, एंड विस्पर्ड, और फुसफुसाया, विस्पर्ड इन द जनरल्स ईयर, जनरल के कान में फुसफुसाया। आई बेग योर पार्डन, माफ़ी मांगी, योर एक्सीलेंसी स्नीज ऑन यू एक्सीडेंटली, कि गलती से मैंने छींक दिया और माफ़ी मांगने लगा। नेवर माइंड, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। फॉर हेवन्स सेक एक्सक्यूज़ मी, आई डिडंट मीन टू। भगवान के लिए मुझे माफ़ कर दीजिए, मेरा ऐसा करने का कोई इरादा नहीं था। ओ सिट डाउन प्लीज़, लेट मी लिसन टू वॉट इज़ बीइंग सेड। अरे बैठ जाओ प्लीज़, मुझे सुनने दो कि नाटक में क्या कहा जा रहा है। चेरव्याकोव वॉज टेरिबली कन्फ्यूज। चेरव्याकोव बहुत भयानक तरीके से कन्फ्यूज हो गया। ही स्माइल इडियोटिकली एंड बिगन वॉचिंग टू ऑपरा अगेन। मूर्खतापूर्वक तरीके से मुस्कुराया और फिर से ऑपरा देखना शुरू कर दिया। ही लुक्ड एट द स्टेज बट नो लॉन्गर फेल्ट हैप्पी। वो स्टेज पर तो देख रहा था, लेकिन उसको अब इसके बाद खुशी नहीं महसूस हुई। एंग्जाइटी वॉज बिगनिंग टू ट्रबल हिम। चिंता ने उसको परेशान करना शुरू कर दिया। ड्यूरिंग द नेक्स्ट इंटरवल ही अप्रोच्ड जनरल एंड मर्मर्ड,
नेक्स्ट इंटरवल हुआ, फिर से जनरल के पास वो गया, फिर बड़बड़ाया, आई स्नीज ऑन योर एक्सीलेंसी, एक्सक्यूज़ मी, यू सी आई, कि मुझे माफ़ कर दीजिए, आप देख रहे हैं कि मुझे आई डिडंट डू इट डू, मुझे ऐसा नहीं करना था। ओ इनफ ऑफ दैट, अरे बस बहुत हो गया। आई हैड ऑलरेडी फॉरगटन अबाउट इट एंड यू कीप ऑन इट, मैं ऑलरेडी इसे भूल चुका हूँ और तुम हो कि मुझे इस बारे में ज़बरदस्ती याद दिलाए दे रहे हो। और द सेम थिंग सेड द जनरल इम्पेशेंटली ट्विचिंग हिज लोअर लिप, और गुस्से से अपना निचला ओठ चबाते हुए जनरल ने बहुत अधीरतापूर्वक बोला, ही सेज दैट ही हैज़ फॉरगॉटन बट देयर इज मेलाइस इन हिज आइज, थॉट चेरव्याकॉफ ग्लांसिंग एट द जनरल सस्पिशियसली। चेरव्याकॉफ ने जनरल के ऊपर एक संदेहजनक नज़र डालते हुए कहा कि वो कहता है कि वो भूल गया है, लेकिन उसकी आंखों में घृणा दिखाई देती है। यू वॉन्ट इवन स्पीक, आई मस्ट एक्सप्लेन दैट आई डिडंट मीन इट, दैट स्नीजिंग इज अ लॉ ऑफ नेचर, और एल्स ही माइट थिंक आई वॉज स्पिटिंग। वो सोचता है कि उसने कहा भले नहीं, पर वो नहीं बोलेगा, लेकिन मुझे एक्सप्लेन उसको करना चाहिए कि मेरा ऐसा करने का कोई इरादा नहीं था, सीखना तो प्रकृति का नियम है, नहीं तो वो सोचेगा कि मैंने उसके ऊपर थूका है। इफ़ ही डिजंट थिंक सो हाउ ही विल लेटर, अगर वो अभी नहीं सोचता तो बाद में सोचेगा। ऑन रीचिंग होम, घर पहुंचने पर चेरव्याकॉफ टोल्ड हिज वाइफ अबाउट द इंसिडेंट, घटना के बारे में चेरव्याकॉफ ने अपनी पत्नी को बताया। शी वॉज अलार्म्ड एट फर्स्ट, पहले तो वो बिल्कुल चिंतित हो गई, सतर्क हो गई, बट when she learned that ब्रिजालॉफ वॉज नॉट हर हस्बैंड चीफ, शी फेल्ट रीअश्योर्ड, लेकिन जब उसने जाना कि ब्रिजालॉफ उसके हस्बैंड का चीफ नहीं है तो उसको थोड़ा आश्वस्त महसूस हुआ। स्टिल यू मस्ट गो एंड अपोलोगाइज, शी सेड, वो कहती है कि फिर भी तुमको जाना चाहिए और उससे माफ़ी मांगना चाहिए। ही माइट थिंक यू डोंट नो हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी, नहीं तो वह सोचेगा कि तुम्हें समाज में व्यवहार करने की तमीज़ नहीं है। दैट्स जस्ट इट, सेड चेरव्याकॉफ, कहता है कि हाँ बिल्कुल सही। आई हैव अपोलोगाइज्ड, मैंने उससे माफ़ी मांगी, बट ही एक्टेड सो क्यूरियसली, लेकिन उसने ऐसा बिहेव किया, ही डिडंट से एनीथिंग सेंसिबल, उसने कुछ भी ऐसा संवेदनशीलता के पूर्वक नहीं कहा। बट देन देयर वॉज नो टाइम फॉर कन्वर्सेशन, लेकिन बातचीत के लिए वहाँ पर कोई समय नहीं था। द फॉलोइंग डे, अगले दिन, चेरव्याकॉफ शेव्ड, वोर हिज न्यू यूनिफॉर्म, तैयारी के साथ भाई शेव किया, नई यूनिफॉर्म पहनी, एंड वेंट टू ब्रिजालॉफ्स ऑफिस टू एक्सप्लेन थिंग्स टू हिम, और सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने के लिए ब्रिजालॉफ के ऑफिस चेरव्याकॉफ भाई पहुँच गए। इन द जनरल्स रिसेप्शन रूम देयर वॉज ए लार्ज क्राउड ऑफ पटिशनर्स, जो भी याचिका करने वाले थे आरजी नवीस, तो जनरल के रिसेप्शन रूम में बहुत सारी भीड़ थी उनकी। सिटिंग एट अ लार्ज टेबल इन द सेंटर ऑफ द रूम वॉज अ जनरल हु हैड ऑलरेडी बिगन हिज रिसेप्शन, एक बड़ी सी टेबल में सेंटर में जनरल बैठे हुए थे और उनका काम शुरू हो चुका था। आफ्टर ही हैड इंटरोगेटेड सेवरल ऑफ द पटिशनर्स, द जनरल रेज्ड हिज आइज टू चेरव्याकॉफ। ढेर भर अर्जी नवीसों के बीच याचिकाकर्ताओं से बातचीत करने के, पूछताछ करने के बाद फिर जनरल ने चेरव्याकॉफ की ओर आंखें उठाई। अब चेरव्याकॉफ फिर से शुरू हो गए। Yesterday at the Opera House, if you remember, Your Excellency, the little official began, I sneezed and accidentally spat on you, excuse me. बताने लगे कि कल ऑपरा हाउस में, अगर आपको याद है योर एक्सीलेंसी, बेचारा चेरव्याकॉफ बता रहा है कि मैंने छींक दिया एक्सीडेंटली आपके ऊपर, माफ़ कर दीजिए। यू आर टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग अगेन, वॉट नॉनसेंस, वॉट कैन आई डू फॉर यू। अब ब्रिजालॉफ तो गुस्सा हो गए, बोले कि तुमने फिर से वही शुरू कर दिया, क्या नॉनसेंस है, मैं क्या कर सकता हूँ तुम्हारे लिए। चेरव्याकॉफ टर्न्ड पेल, he won't speak to me, he said to himself, that means he is angry, I must explain the whole thing to him. चेरव्याकॉफ डर के मारे पीला पड़ गया, उसने कहा वो मुझसे बोलेगा नहीं, वो, लेकिन वह अपने आप से बोल रहा है, इसका मतलब कि वो नाराज़ है, मुझे ऐसे सारी चीज़ें पूरी अच्छे से एक्सप्लेन करना चाहिए।
When the general had finished his interview with the last petitioner and was leaving, Chervyakov stepped up to him and murmured, "Your Excellency, I dare to trouble you. If I dare to trouble you, it's only I can assure you from a feeling of repentance. I did not sneeze on purpose. Your Excellency must know that." जनरल ने जब तक आखिरी पटिशनर से इंटरव्यू पूरा किया और जब जाने वाला था, चेरव्याकोव पहुंच गए उनके सामने। फिर बुड़बुड़ शुरू, योर एक्सीलेंसी, आपको परेशान करने की मेरी हिम्मत नहीं है, साहस नहीं है। सिर्फ ऐसा हुआ मैं आपको आश्वस्त कर सकता हूँ कि मुझे बहुत ज़्यादा पश्चाताप की भावना है। मैंने आपके ऊपर किसी पर्पस से नहीं चीखा। योर एक्सीलेंसी, आपको मालूम होना चाहिए। जनरल मेड अ फियरफुल फेस एंड वेव्ड हिज हैंड इन डिस्पेयर। जनरल ने एक भयानक सा चेहरा बनाया और निराशा में अपना हाथ अपने सर पर मारा। यू आर सिंपली जोकिंग सर, ही सेड डिसअपियरिंग बिहाइंड द डोर। और दरवाजे से पीछे गायब होते हुए जाते उसने कहा कि तुम जोक कर रहे हो। ही सेज आई एम जोकिंग, थॉट चेरव्याकोव। चेरव्याकोव सोचता है कि ब्रिजालोव सोचते हैं कि मैं मजाक कर रहा हूँ। बट देयर इज़ नो जोक अबाउट हिज देर इज़ नो जोक अबाउट दिस एट ऑल। लेकिन इस बारे में कोई जोक नहीं है। ही इज जनरल एंड ही कैन अंडरस्टैंड वॉट कॉमन मैन लाइक मैन इज़ गोइंग थ्रू। वो जनरल है और वो नहीं समझ सकता कि एक कॉमन मैन किस चीज़ से गुजर रहा है। आई एम नॉट गोइंग टू बेग दैट मैन्स पार्डन अगेन। मैं इस व्यक्ति से अब फिर से माफ़ी नहीं मांगने वाला। आई विल राइट हिम अ लेटर बट आई विल नॉट कम हियर अगेन। मैं उसे एक माफ़ी के लिए पत्र लिखूंगा, लेकिन यहाँ फिर वापस नहीं आऊँगा। चेरव्याकोव couldn't stop thinking about the incident as he walked homewards. चेरव्याकोव घर की ओर चल दिया, लेकिन विचार करना बंद नहीं कर पाया। He did not write that letter to the general. उसने जनरल को कोई लेटर नहीं लिखा। He thought and thought but could not think of anything to write. वो सोचता रहा, विचार करता रहा, लेकिन नहीं सोच पाया कि वह क्या लिखे। He decided to go back to the general the following day and explain everything in person. उसने फिर से जनरल के पास वापस जाने का डिसाइड किया नेक्स्ट डे और फिर से सारी चीज़ें पर्सन टू पर्सन एक्सप्लेन करना सोचा। I came yesterday and troubled your excellency, he mumbled as he faced the general, but not with the idea of joking. As your excellency remarked, फिर वापस पहुंच गए। मैं यहाँ कल आया था आपको परेशान करने, योर एक्सीलेंसी। उसने अपना चेहरा बिल्कुल दीनहीन उसका हो गया था, गिड़गिड़ा रहा था वो जनरल के आगे। लेकिन मेरा जोक करने का, मजाक करने का आइडिया बिल्कुल नहीं था, जैसा कि आपने उस दिन बोल दिया। आई वॉन्टेड टू आस्क फॉर योर फॉरगिवनेस बिकॉज व्हेन आई स्नीज्ड आई डिडंट ड्रीम ऑफ जोकिंग। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ माफ़ी मांगने के लिए कि मैं आपके ऊपर छींकने की सपने में भी नहीं सो सकता। हाउ कुड आई डेयर टू सच अ थिंग। मैं ऐसा करने की कैसी हिम्मत कर सकता हूँ। टू जोक वुड बी टू शो नो रिस्पेक्ट फॉर पर्सनस। मजाक करना ये दिखाता है कि व्यक्ति की वह कोई इज्जत नहीं करता। गेट आउट, रोड द जनरल सडनली, क्वेकिंग एंड ग्रोइंग रेड द फेस। खूब जोर से जनरल दहाड़ा, गेट आउट। अचानक उसका चेहरा बिल्कुल लाल हो गया और गुस्से में वो कांपने लगा। वॉट, विस्पर्ड चेरव्याकोव। ही वॉज हॉरिफाइड टू सी द जनरल सो एंग्री। क्या? चेरव्याकोव फुसफुसाया। उसने जनरल को इतना ज़्यादा गुस्सा देखकर बिल्कुल भयभीत हो गया। समथिंग सीम टू ब्रेक इनसाइड चेरव्याकोव। चेरव्याकोव के अंदर कुछ टूट गया था। ही स्टम्बल्ड थ्रू द डोर एंड आउट इनटू द स्ट्रीट। वह लड़खड़ाते हुए डोर से बाहर आया और गली में आ गया। ही कुडंट सी और हियर अ थिंग दैट ही क्रॉल्ड अलॉन्ग द पेमेंट। उसको कुछ सुनाई नहीं दे रहा था, कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। फुटपाथ पे वो लगभग रेंग रहा था। ही वॉकड होम मैकेनिकली। यंत्रवत वह घर आ गया। एंड वेन ही रीच देयर, जब वह घर पहुंचा, ही ले डाउन ऑन अ सोफा विदाउट टेकिंग ऑफ हिज यूनिफॉर्म एंड डाइड।
वह घर पहुंचा तो वो सोफे में बिना अपनी यूनिफॉर्म उतारे हुए लेट गया और मर गया। सो दिस इज़ द स्टोरी बाय एंटन चेखव, जिन्होंने कॉमन मैन के बारे में, लोअर स्टेटस के बारे में बहुत अच्छा डिस्क्राइब किया अपनी स्टोरी। उम्मीद है कि आपको स्टोरी समझ में आई होगी। थैंक्स अ लॉट।